Good morning, students. This is your lesson 9, a bicycle in good repair. The book is Honeycomb 7th class. तो इस लेसन में हमने पढ़ा था कि राइटर जो है एक लॉन्ग राइड पर जाना चाहता है, साइकिल की सवारी वो करना चाहता है, साइकिल राइड पे जाना चाहता है अपने एक जो है एक दोस्त के साथ। तो वो जब अगले दिन जो है उसका दोस्त मतलब जो वो आदमी आता है जो उसके साथ राइड पे जाना चाहता है, तो वो देखता है राइडर की साइकिल को और वो कहता है कि एक साइकिल को अच्छा होना चाहिए किसी लॉन्ग राइड पर जाने से पहले। तो वो क्या करता है कि साइकिल का आगे वाला जो फ्रंट व्हील होता है वो निकाल देता है और उसकी मरम्मत शुरू कर देता है। तो फिर क्या होता है, ही देन सेड दैट वाइल ही वॉज अबाउट इट ही वुड सी द चेन फॉर मी, कि अगर वो इस काम करने लग ही गया है तो ही वुड सी टू द चेन फॉर मी, कि वो अब इस साइकिल की चेन को भी देखेगा। एंड एट वंस बिगेन टेकिंग ऑफ द गियर केस, और टेकिंग ऑफ यानी उतारना, और उसने जो है एट वंस बिगेन उसने शुरू कर दिया, जो गियर केस था वो उतारना भी शुरू कर दिया साइकिल का जो गियर होता है। आई डिड ट्राई टू डिसवेड हिम, डिसवेड होता है हटाना, रोकना। आई डिड ट्राई, डिड मतलब डिड कम यूज यहाँ पे क्यों हुआ है, जोर देने के लिए, कि मैंने बहुत कोशिश की कि मैं उसको इस चीज़ से रोकूँ, उसको यह काम करने से रोक दूँ। आई टोल्ड हिम, मैंने उसको बताया। वट एन एक्सपीरियंस फ्रेंड ऑफ माइन वन सेड टू मी सोलमली, सोलमली होता है गंभीर रूप से, सीरियसली। आई टोल्ड हिम, मैंने उसको बताया कि वट एन एक्सपीरियंस फ्रेंड ऑफ माइन वन सेड, कि मेरे एक अनुभवी मित्र ने मुझसे गंभीरता से क्या कहा था, मैंने उसको बताया। इफ़ एनीथिंग गोज़ रॉन्ग विद योर गियर केस, यदि आपके गियर केस के साथ कुछ भी गलत हो जाता है, सेल द मशीन, उस मशीन को ही बेच दो, एंड बाई ए न्यू वन, और नई मशीन खरीद लो। इट कम्स चीपर, नई मशीन जो वो सस्ती भी आ जाएगी। तो ये मेरे एक दोस्त ने कहा था, राइटर ने उसे बताया। ही सैड, उस व्यक्ति ने कहा जो मतलब जो कि वो साइकिल को खोल रहा था, साइकिल के पहिए को उतार रहा था, गियर केस को उतार रहा था, उसने कहा पीपल टॉक लाइक दैट हु अंडरस्टैंड नथिंग अबाउट मशीन्स, की लोग ऐसे बातें करते हैं, पीपल टॉक लाइक दैट हु अंडरस्टैंड नथिंग अबाउट मशीन, की ऐसी बातें तो वो लोग करते हैं जो साइकिल जैसी मशीन के बारे में कुछ नहीं जानते। नथिंग इज़ ईजियर दैन टेकिंग ऑफ ए गियर केस, की गियर केस उतार कर उसको ठीक करने से अच्छा गियर केस को उतार कर ठीक करने से आसान काम तो कोई है ही नहीं। आई हैड टू कन्फेस, कन्फेस होता है मान लेना। आई हैड टू कन्फेस ही वॉज राइट, मुझे मानना पड़ा कि वह सही था। इन लेस देन 5 मिनट्स ही हैड द गियर केस इन 2 पीसेस, इन लेस देन 5 मिनट्स, की 5 मिनट से भी कम समय में ही हैड द गियर केस इन 2 पीसेस, उसने जो है गियर केस के 2 टुकड़े कर दिए। लाइंग ऑन द पाथ, और वो जो है रास्ते पर गिरे हुए, रास्ते पर उसने उनको गिरा दिया। एंड वॉज ग्रोवलिंग फॉर स्क्रूज, एंड ग्रोवलिंग, ग्रोवल होता है क्रैप्ट, रेंगना, घुटनों के बल, और वो घुटनों के बल जो है रेंग कर जो है क्या देख रहा था, स्क्रूज को ढूंढ रहा था, जो नट वगैरह थे। ही सेड इट वॉज ऑलवेज ए मिस्ट्री टू हिम द वे स्क्रूज डिसअपियर्ड होता है अदृश्य हो जाना, कि वो कहता है कि मेरे लिए हमेशा ये रहस्य की बात रहती है कि स्क्रूज कहाँ गायब हो जाते हैं। हमने भी कई बार एक्सपीरियंस किया इस बात को, कि मान लो कोई छोटी मोटी अगर हमने नट निकाला किसी चीज़ का, तो वो इधर उधर गायब हो जाता है, इधर उधर चला जाता है और हम उसको ढूंढ नहीं पाते। कई बार होता है हमारे साथ भी ऐसा। कॉमन सेंस कंटिन्यू टू विस्पर टू मी, विस्पर होता है धीरे से बोलना। तो कॉमन सेंस, कि मेरी जो समझ थी, राइटर कहते हैं कि मेरी जो समझ थी उसने मुझसे धीरे धीरे बातें करना जारी रखा, यानी मेरी जो समझ थी वो अंदर ही अंदर मुझसे बातें कर रही थी। कैसे और क्या कह रही थी, स्टॉप हिम, उसको रोक दो, यानी मेरी समझ मुझको कह रही है रोक दो उसको। बिफोर ही डज एनी मोर मिस्चीफ, इससे पहले कि वो और ज़्यादा शरारत करे इस साइकिल के साथ, उसको रोक दो। यू हैव ए राइट टू प्रोटेक्ट योर ओन प्रॉपर्टी, यू हैव ए राइट, तुम्हारा अधिकार है कि तुम अपनी प्रॉपर्टी की रक्षा करो। फ्रॉम द रेवेज ऑफ ए लुनेटिक, रेवेज ऑफ ए लुनेटिक, रेवेज क्या होता है, नुकसान, और लुनेटिक क्या होता है, कोई पागल, कि कोई पागल, इससे पहले कि कोई पागल तुम्हारी चीज़ का नुकसान करे उसको तुम रोक दो। टेक हिम बाई द स्कार्फ ऑफ द नेक, कि उसको उसकी गर्दन के पीछे से पकड़ो। एंड किक हिम आउट ऑफ द गेट, और उसको गेट से बाहर निकाल दो। बट आई एम वीक, लेकिन मैं अब वीक वैन इट कम्स टू हर्टिंग अदर्स पीपल्स फीलिंग्स, लेकिन मैं कमज़ोर पड़ जाता हूँ जब मुझे दूसरे लोगों को नुकसान पहुँचाने या दूसरे लोगों को चोट पहुँचाने की बात आती है, तो मैं भी कमज़ोर पड़ जाता हूँ, मैं ऐसा नहीं कर सकता। एंड आई लेट हिम मडल ऑन, एंड आई लेट हिम मडल ऑन, मडल होता है चीज़ों को मिक्स कर देना, और मैंने उसको उन चीज़ों को मिक्स करने दिया, यानी कि जो उसने नट वगैरह स्क्रूज निकाले हुए थे, गियर किस निकाला हुआ था, व्हील निकाला हुआ था, उन सब चीज़ों को जो वो कर रहा था मैंने उसको करने दिया। ही गेव अप लुकिंग फॉर द रेस्ट ऑफ द स्क्रूज, ही गेव अप
लुकिंग फॉर द रेस्ट ऑफ द स्क्रूज, यानी उसने ही गेव अप, उसने त्याग दिया, लुकिंग फॉर ढूंढना, रेस्ट ऑफ स्क्रूज, बाकी के जो नट थे, जो स्क्रूज थे जो डिसअपीयर हो गए थे, उनको ढूंढना उसने गेव अप, त्याग दिया, यानी छोड़ दिया उसने, गए तो गए। ही सेड स्क्रूज हैड ए नेक ऑफ टर्निंग अप, तो उसने क्या कहा कि नेक क्या होती, कुशलता। ही सेड, उसने कहा, स्क्रूज हैड ए नेक ऑफ टर्निंग अप when you least expected them and that now he would see to the chain। ये साइड उसने कहा स्क्रूज हेड इन है कि स्क्रूज में एक कुशलता होती है टर्निंग अप, घुमाने की, पहिए को घुमाने की, when you least expected them, जब आप उनसे बिल्कुल कम से कम उम्मीद रखते हो, तो यानी कि स्क्रूज पे ही डिपेंड करता है उस पहिए का घूमना। एंड दैट नाउ ही वुड सी टू द चेन, अब वो चेन को देखेगा। ही टाइटन इट, उसने उसे पहले चेन को, पहले तो उसने चेन को, यहाँ से एक क्वेश्चन भी बनेगा आपका कि उसने चेन के साथ क्या किया, तो ही टाइटन, पहले तो उसने चेन को टाइट कर दिया, टिल इट वुड नॉट मूव, कि ये ना घूमे, ना हिले। नेक्स्ट ही लूजन, फिर उसने इसको ढीला कर दिया, इट अंटिल इट वॉज ट्विस्ट एज लूज एज इट वॉज बिफोर, तो उसने फिर उसको दुगना ढीला कर दिया, जितनी वो पहले से दुगना ढीला कर दिया। देन ही सेड ही हैड बेटर थिंक अबाउट गेटिंग द फ्रंट व्हील बैक इनटू इट्स प्लेस अगेन। देन ही सेड, तब उसने कहा, ही हैड बेटर का मतलब अच्छा होगा, फिर उसने कहा कि हमारे लिए अच्छा होगा कि हम इस पहिए को, फ्रंट व्हील को इसके स्थान पर दोबारा लगा दिया। आई हेल्ड द फोर्क ओपन, आई हेल्ड द फोर्क ओपन, तो कहता है कि जो है मैंने जो फोर्क को जो है पकड़ा, जो उसने जो है आई हेल्ड यानी पकड़ा, फोर्क को मैंने पकड़ा जो खुला हुआ था। एंड ही वरीड, और वो चिंतित था, विद द व्हील, उस पहिए के साथ। एट द एंड ऑफ द 10 मिनट्स आई सजेस्टेड, मैंने सुझाव दिया, 10 मिनट के बाद मैंने उसको सुझाव दिया। ही शुड होल्ड द फोर्क, कि उसे जो है फोर्क को पकड़ना चाहिए। एंड दैट आई शुड हैंडल द व्हील, एंड दैट आई शुड हैंडल द व्हील, और मुझे जो है व्हील को पकड़ना चाहिए। एंड वी चेंज द प्लेस, और हमने अपनी जगह बदल ली। एट लेंथ वी डिड गेट द थिंग इन टू पोजिशन, एंड द मोमेंट इट वॉज इन पोजिशन ही ब्रस्ट आउट लाफिंग, तो वी डिड गेट द थिंग्स इन टू पोजिशन, तो एट लेंथ कुछ समय बाद जो है हमने जो है उस चीज़ों को अपने स्थान पर पाया। गेट द थिंग्स इन टू पोजिशन, पोजिशन में उनको ला दिया। एंड द मोमेंट इट वॉज इन पोजिशन ही ब्रस्ट इन टू लाफिंग, और जब हर चीज़ अपनी पोजिशन पे थी, अपनी सही जगह पर थी, तो वह जो है उसकी हंसी फूट पड़ी। ही ब्रस्ट आउट लाफिंग, उसकी हंसी फूट पड़ी। तो यहाँ पे एट लेंथ फाइनली आएगा, फाइनली आखिरकार। आई सेड, मैंने कहा, वी व्हाट्स द जोक, आई सेड, मैंने कहा, व्हाट्स द जोक, क्या मजाक है। ही सेड, वेल आई एम एन ऐश, उसने अपने आप को गधा कहा। इट वॉज़ द फर्स्ट थिंग ही हैड सेड, ये पहली चीज़ थी जो उसने कही, दैट मेड मी रिस्पेक्ट हिम, जिसने मुझे ये सोचने को मजबूर कर दिया कि मैं उसका सम्मान करूं। यानी उसने अपने आप को गधा कहा, तो मैं समझ गया कि वो इंसान ऐसा है जो अपने आप को मतलब ऊंचा नहीं दिखाता है, अपनी प्रशंसा नहीं करता है, तो मुझे लगा कि मुझे उसका सम्मान करना चाहिए। आई आस्क्ड हिम, मैंने उसे पूछा, व्हाट हैड लेड हिम टू द डिस्कवरी, व्हाट हैड लेड, किस चीज़ ने तुम्हें जो है ये सब करने पर मजबूर किया। आस्क्ड हिम व्हाट हैड लेड हिम टू दिस डिस्कवरी, भी तुमने इस साइकिल को देखा, खोला, उसको वापस लगाया, तो किस चीज़ की वजह से किया। ही सेड, वी हैव फॉरगॉटन द बाल्स, तो उसने कहा कि हम जो है बाल्स, बियरिंग बॉल्स को डालना भूल गए हैं। आई लुक्ड फॉर माई हैट, मैंने अपनी हैट को देखा, ढूंढा। इट वॉज लाइंग टॉप्सी टर्वी इन द मिडल ऑफ द पाथ, तो ये रास्ते के बीच में पड़ी हुई थी, टॉप्सी टर्वी दिया हुआ है अपसाइड डाउन, यानी कि नीचे पड़ी हुई थी साइड में, जो मेरी हेड थी। ही वॉज ऑफ ए चेयरफुल डिस्पोजिशन होता है अरेंजमेंट। ही वॉज ऑफ ए चेयरफुल, यानी कि वह जो है प्रसन्नचित स्वभाव वाला था। ही सेड, उसने कहा, वेल वी मस्ट पुट बैक ऑल वी कैन फाइंड, कि हमें वापस रख देना चाहिए, वापस वहीं पे लगा देना चाहिए जो हमें मिलता है। एंड ट्रस्ट टू प्रोविडेंस, एंड ट्रस्ट टू प्रोविडेंस, और जो पहले हमने इसमें लगा दिया है उसके ऊपर हमें विश्वास करना चाहिए। प्रोविडेंस क्या होता है, पहले से जो देखा गया है, पहले से जो किया गया है। फोरसाइट यानी जो देखा गया है पहले,
तो एंड वी कैन फाइंड, यानी जो हमें मिलता है हम उसको लगा देते हैं। एंड ट्रस्ट टू प्रोविडेंस, यानी हमें हमने जो पहले देखा था, पहले जो मिला था उस पर हमें भरोसा करना चाहिए। तो ये लेसन आपका यहाँ तक है, बाकी हम कल करेंगे। थैंक्स, हैव अ नाइस डे।